निकल जाएगा ठीक रहा। क्या बकरे भी आ रहे हैं। किसको भी आ रहे हैं। पकड़ना ऊपर वहाँ नवा देंगे। अबे बमनी बमनी ओ बमनी कैसी आया था। बमनी बमनी आजा बमनी आजा भाई बमनी भी चढ़ो एकली हाँ गोगा के साथ ले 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 कैसे जाना में ना माल साड़ी भाई सब बुआल पे छाड़ के रहते आपके बराबर ही रखे। हाँ हाँ अरे जो मालिक की भी लीजिए पर एक ही ले एक ही देखेगा। अब मत ऐसे कौन होंगे काई कहीं वो एक मेरा टांग में बीच में फंस रहे हो। किसी के दो गुआर दो ही क्यों बाबू ये बच्चे लेते वो तो लोग और ये इधर एक पीछे से मेरी पैंट को खाते हुए इसको खाया लग देते हैं पहले खाना देते हैं इसको आए भाजी बामणी को बामणी हेलो बेला यार ऊपर चेड़ी हाँ अब तुम्हारे सारे देख अंदर हम्म आप बनाओ गुआर की बनाओ ये देखो सारी है दोस्तों नमस्कार। ये आरबी गोट फार्म सीकर की वीडियो है। आप देखिए ये हमारे गोगा राम जी हैं जो बकरियों की देखभाल करते हैं और ये बकरियां इनके चारों तरफ घूम रही है पीछे पीछे। और ये एक श्रीमती जी राजेश बगड़िया हैं, राजेश बगड़िया की वाइफ शांति बगड़िया जी ये बकरियों को दुलार करती है। और ये हमारे मुर्गे हैं जो रात्रि का भोजन
कर रहे हैं और कुछ अंदर हैं, कुछ विश्राम कर रहे हैं। ये रात्रि का भोजन कर रहे हैं ये मुर्गे। और ये 5 हैं, ये आराम से विश्राम कर रहे हैं। मेरा गाँव लेके खाओ थे